मेरे घर में बीवी थी, हाँ। एकदम से ही बुलडोजर मारने लग गए। हाँ। फिर देखा कि नहीं, मेरी बीवी ने आवाज मारा तो फिर मेरी बीवी को धक्का मार के निकाला वहां से। हाँ। और फिर दोबारा तोड़ना शुरू कर दिया। मेरी बीवी अंदर ही थी और एकदम से। और आप उस समय हाई कोर्ट में थे ऐसा? मैं उस टाइम हाई कोर्ट में था, मेरी अपील चल रही थी, सुनवाई चल रही थी। हाँ। जज साहब सुनवाई कर रहे थे और इन्होंने 1 घंटा अगर वो और रुक जाते तो मेरे को स्टे मिल गया होता। हाँ। अब मैं रह रहा होता। अब मेरे पास घर नहीं है, मैं कल से यहीं पड़ा हूँ। बच्चों को देखो, साफ सफाई कर रहा हूँ, मैं कहाँ जाऊँ मैं बच्चों को लेके अपने। किस जज साहब भी कौन सुनेगा, बताओ क्या सिस्टम बना रखा है इन लोगों ने कि इतनी धांधली गुंडागर्दी कर रहे हैं लोग, कि इतनी गुंडागर्दी की पूछो मत। बिना नोटिस, कोई कुछ नहीं, कुछ सुनने को तैयार नहीं, कुछ भी एकदम से आए, बच्चे को भी नहीं देख रहे।